نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے. حسن اخلاق کی دعا مانگیے جو آئینہ دیکھتے ہوئے پڑھتے ہیں. ایک چھوٹے سے کاغذ پر اس دعا کو لکھیں اور آئینے کے اوپر لگا دیں. ہوم ورک کی ڈائری نکالیے اور لکھیے اس پر. اس سے کیا ہوگا, ہفتے بھر میں آئینہ تو دیکھیں گے یا نہیں, ہر ایک کو دیکھنا ہی پڑتا ہے. تو اگر آپ وہاں اسے لگا لیں گے تو جب بھی اپنی شکل دیکھیں گے تو اس وقت آپ صرف ظاہری شکل نہیں بلکہ اپنی حقیقی شکل سنوارنے کے لیے بھی دعا کریں گے. تو چلیے پڑھیے. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. اہم ترین چیز یہ ہے کہ جو کچھ ہم سیکھیں اس پر عمل بھی کریں. اگر ہم عمل کریں گے تو سیکھنے کا فائدہ ہوگا, اور اگر عمل نہ کیا تو کیا ہوگا, مزید بوجھ جمع ہوتا جائے گا. سب نے اپنا ہوم ورک نوٹ کر لیا کہ اپنے آئینے کے اوپر یہ دعا لکھ کر لگانی ہے, کیونکہ قلم کے استعمال کے بغیر نہ علم بڑھ سکتا ہے اور نہ ہی عمل. چلیے پڑھیے. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. ترجمہ بھی دوبارہ دہرا دیتی ہوں. اللہم اے اللہ, کما جیسا کہ, حسنتا تو نے اچھا بنایا, خوبصورت بنایا, خلقی میری خلق کو, میری صورت کو, میری شکل کو, فحسن تو اچھا بنا دے, خوبصورت بنا دے, خلقی میرے خلق کو, میرے اخلاق کو, میری عادات کو. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. اب پوری روح سے دعا مانگے, سوچ سمجھ کے, صرف الفاظ پہ نہیں, معنی پہ توجہ رکھتے ہوئے, اپنی شکل یاد کرتے ہوئے, اور پھر اپنی عادتیں. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. آج کا ہمارا ٹاپک ہے, یہ چیپٹر ہے نرمی کے بارے میں. اچھے اخلاق اچھی عادات کا نام ہے, اچھے مزاج کا نام ہے, اچھی گفتگو کا نام ہے. اور اچھی عادات میں سب سے اچھی چیز اور ابتدائی چیز نرمی ہے. نرمی کے لیے عربی میں لفظ استعمال ہوتا ہے الرفق, اور روٹ کیا ہے, را فا قاف. رفق کا کہتے ہیں کسی کو نفع پہنچانا, کسی کو فائدہ دینا, اور رفق کہتے ہیں نرم, آسان اور مہربانی کے برتاؤ کو. اسی طرح رفق کا لفظ اس چیز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جس سے مدد لی جائے, یعنی فائدہ مند ہو. رفقہ کہتے ہیں ساتھیوں کی جماعت کو, اور ساتھی بھی اکٹھے کب رہتے ہیں, ساتھی یا دوست کب بنتے ہیں, جب آپ نرم ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ ایک لفظ دوسرے سے کس طرح جڑا ہوا ہے. رافقہ کہتے ہیں لطف و مہربانی کو, بہتر سلوک کو. تو رفق کہتے ہیں نرمی کو, اور رفیق کا لفظ آپ نے سنا ہوگا. رفیق کس کو کہتے ہیں, ساتھی کو, دوست کو. اور دوست دوست کے لیے کیا ہوتا ہے, نرم, نرم خو, مہربان, اچھا سلوک کرنے والا. مرفق عربی میں کہتے ہیں کوہنی کو, کوہنی. اور کوہنی کس لیے استعمال کی جاتی,
टेक लगाने के लिए, जिससे सहारा लिया जाता है। और इसी तरह मुर्तफ़का का लफ्ज आप पढ़ चुके हैं कुरान पाक में, वसाअत मुर्तफ़का और हसनत मुर्तफ़का, सहूलत का सामान, सहूलत की जगह। और मिरफ़का कहते हैं उस छोटे तकिए को जो सोते वक्त मुंह के नीचे रखा जाता है, गाल के नीचे रखा जाता है। यानी गाल के नीचे कैसी चीज रखेंगे जो बहुत सॉफ्ट हो, नरम हो, मसलन किसी ईंट पे आप चेहरा नहीं रख सकते। तो मिरफ़का वो छोटा तकिया जो आपके गाल के नीचे होता है, और तकिया नरम चीज होती है। तो मुर्तफ़क कहते हैं बेसिकली तकिया लगाने की जगह। जन्नत को भी मुर्तफ़क कहा गया और जहन्नम को भी मुर्तफ़क कहा गया। और जन्नत हसनत मुर्तफ़का है और जहन्नम साअत मुर्तफ़का है। बेहतरीन ठिकाना, बेहतरीन जगह जन्नत, जहां जन्नत की आम फिजा या आम मिजाज जो है उसमें क्या चीज गालिब होगी? नरमी। तो दुनिया में भी जिन लोगों में नरमी होती है या जिस घराने में नरमी होती है, वहां फजा जन्नत की तरह हो जाती है। दुनिया भी जन्नत बन जाती है जिन लोगों के बाहम मामलात नरमी पर मबनी होते हैं, और वो दुनिया भी जहन्नम बन जाती है जहां लोगों के दरमियान या लोगों के मिजाज में सख्ती पाई जाती है। और बुखारी और मुस्लिम की एक सही हदीस में मोमिन की मिसाल ऐसे पौधे से दी गई है कि जिसे हवा का झोंका गिरा देता है और दूसरा झोंका उठा देता है। कभी आप किसी खुले मैदान में गए हो या किसी पौधे को आपने देखा होगा कि हवा चलती है तो उसका मिजाज कैसे होता है या वो कैसे नजर आता है? आंधी हो, तूफान हो, उसमें कौन से पौधे सरवाइव कर सकते हैं जिनमें नरमी होती? क्योंकि वो आगे से झुक जाते हैं, और जब हवा आंधी तूफान खत्म होता है तो वो फिर खड़े हो जाते हैं। तो इसी तरह वो लोग जो लोगों के साथ मामला करते वक्त नरम हो, तो क्या होता है जब उनकी तरफ से बदमिजाजी, बद अखलाकी का सामना करना पड़ता है, तो वो उसको सह जाते हैं। और फिर जब वो तूफानी दौर खत्म होता है तो दोबारा अपनी असल हालत पे आ जाते हैं। तो हदीस के अल्फाज का तर्जुमा है, मोमिन की मिसाल एक जरई पौधे की तरह है जिसको हवाएं हिलाती रहती हैं, क्योंकि इस दुनिया में कुछ भी स्मूद नहीं। कभी मशरकी हवा है तो कभी मगरबी, और कभी शमाली है तो कभी जुनूबी, कभी एक तरफ से हवा आएगी और कभी दूसरी तरफ से। कभी ये नहीं हो सकता कि हालात खामोश रहें और स्टिल रहें, साकित रहें, जामिद रहें, और आप सुबह से शाम इस तरह बसर करें कि कोई हलचल ना हो। कहीं भी जिससे वास्ता पड़ेगा वहां नरमी गर्मी होगी, लेकिन ऐसे में आप हवा नहीं रोक सकते। या किसी के कंट्रोल में है हवा को रोकना? नहीं है। हाँ, आप अपने रवैये को, अपने मामले को अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं सरवाइव करने के लिए। तो हदीस के अल्फाज हमें क्या बताते हैं या इससे पता क्या चलता है? कि मोमिन में अकड़ नहीं होती, मोमिन अकड़ वाला नहीं होता। अकड़ ईमान के मुनाफी है। अकड़ क्या चीज होती है? किसी भी चीज को अकड़ा हुआ जब पाते हैं तो क्या होता है? यानी स्टिफनेस किसी भी चीज के लिए नुकसानदेह होती है, उसको तोड़ देती है, टूट जाता है, वो खत्म हो जाता है। हमारे जिस्म के अंदर कितनी लचक है, अल्लाह ताला ने मजबूत हड्डियों के बीच में क्या रखे हैं? जोड़, कि जो हमें मोड़ देते हैं अकॉर्डिंगली, जहां जहां हमें मुड़ने की जरूरत होती। और अगर हमारे हाथ अकड़े हुए होते, सीधे, मसलन उंगलियां स्टिफ हो जाती, हम किसी काम के काबिल ना रहते। अगर हमारी टांगे अकड़ी हुई हो या कमर अकड़ी हुई हो तो क्या हो? हम उठने बैठने के काबिल ना रहे। इसी तरह पौधों में अगर आप देखिए कि एक तना अगर संभाले हुए है उसको, तो बाकी शाखों के अंदर कितनी नरमी और लचक होती, और वो लचक ही उनको खूबसूरत बनाती है कि हवा के झोंके से वो झूलते रहते हैं और एक अजीब नजारा पेश करते रहते हैं। खा पत्ते हों या शाखे हों या घास हो, घास में भी आप देखें कि जब नरमी होती है और वो हवा के साथ झूम रहा होता है तो किस कदर खूबसूरत लगता है। इसी तरह आप देखें कि हमारी रीढ़ की हड्डी, जिसके बारे में आता है कि सबसे पहले जिस्म में पैदा होती है और मरने के बाद भी सारा जिस्म घुल जाता है, वो नहीं खत्म होती।
और वहीं से दोबारा इंसान पैदा होगा। लेकिन उसमें भी अल्लाह ताला ने कितने जोड़ रखे हैं और किस कदर नरमी रखी है कि मुख्तलिफ जगहों से हम बेंड कर सकते हैं। और अगर ये रॉड होता तो हमारी जिंदगी हराम हो जाती, किस कदर मुश्किल होता। तो याद रखिए, अखलाक पे बात करते हुए खल्क और खुलुक दोनों को साथ लेके चलेंगे। किसी भी चीज की अगर पैदाइश में या खल्क में सख्ती है तो क्या होगा, वो भी टूट जाएगी। और इसी तरह अगर इंसान में सख्ती है तो लोग उसको, हालात उसको तोड़ देंगे। ज़ुहैर बिन अबी सलमा जो था, अरब जाहिलियत का एक बहुत जबरदस्त शायर था और उसके बहुत से अशार जो हैं वो बहुत हकीमाना है। एक शेर में वो कहता है, मल्ला युसाना फी उमूरिन कसीरतिन युदर्रस बिअनियाबिन व युता बिमनसमी। इसका माना यह है कि मल्ला युसाना, जो बना के नहीं रखता, सना सनात, फी उमूरिन कसीरतिन, बहुत से मामलात में, तो उसका अंजाम क्या होता है, युदर्रस बिअनियाबिन, अनियाब कहते हैं कुचलियों को, दांतों को, तो फिर क्या होता है, कुचल दिया जाता है, बिअनियाबिन, कुचलियों के साथ, व युता, और रौन दिया जाता है, बिमनसमी, खुरों के साथ या पाओ के साथ। यानी जो शख्स जिसके अंदर नरमी नहीं होती, जो दूसरे के साथ एडजस्ट नहीं करता, तो फिर ऐसा शख्स अपने लिए कांटे खड़े करता है, अपने लिए आफात को जन्म देता है, अपने लिए मुसीबतों को खड़ा करता है। और क्या करता है कि आ बैल मुझे मार, फिर वो अपनी बेइज्जती का सामान खुद करता है और अपने लिए मुश्किलात खुद पैदा करता है। तो मोमिन कैसा है, पौधे की तरह। ये मिसाल मैं नहीं दे रही, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, मुख्तलिफ लोगों के रवैये और हालात क्या करते हैं, उसको लिटा देते हैं और फिर वो उनसे बाहर आता है तो फिर खड़ा हो जाता है, फिर दूसरी तरफ से फिर हो जाता है। फिर इसी तरह आप देखिए कि इंसान के अंदर अल्लाह ने फर्मनेस भी रखी है, जिद रखी है, मजबूती भी रखी है, लेकिन ये किस लिए है, अकीदे के मामले में, जहां इंसान और रब का मामला हो, अल्लाह की वहदानियत का मामला हो, वहां इंसान को फर्म रहना है, अपने बिलीफ के मामले में, तौहीद के मामले में, ला इलाहा इल्लल्लाह के मामले में, वहां उसूल पर मबनी जिंदगी होनी चाहिए। लेकिन इसके बरक्स जब लोगों के साथ मामला करना हो तो फिर उसमें लचक होनी चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, नरमी होनी चाहिए, हालात के मुताबिक उसमें तब्दीली करते रहना चाहिए। आमतौर पर लोगों को देखा गया है कि वो जब अपने आप को बदल नहीं सकते तो झूठे खुद साख्ता उसूलों का सहारा लेते हैं और वो क्या कहते हैं, मेरी जिंदगी के कुछ उसूल हैं और मेरे कुछ प्रिंसिपल्स हैं और मैं उनसे हट नहीं सकता और मुझे इन पर जम के रहना है। बहुत अच्छी बात है, वो आपको अपनी जात के साथ उसूल रखने चाहिए जब मामला सिर्फ आपका और अपनी जात का है। मसलन तहज्जुद पढ़ने का वक्त है तो किसी और के साथ मामला नहीं, अब आप फर्म रहिए, कुछ भी हो उसमें आप लचक नहीं पैदा कीजिए, यहां आपको उसूल परस्त होना चाहिए। अगर आपको सदका खैरात करना है तो ये नहीं कि इधर से ख्याल आया और उधर गया और हिलजुल गए और बात खत्म। फराइज की अदायगी की बात है, नमाज की बात है, रोजे की बात है, जो आपकी जाती इबादत है, जो काम आपके अपनी जाती जिंदगी से मुतल्लिक है, उनमें आप जरूर फर्म रहिए, फिक्स रहिए, हरगिज खुद को ढील ना दीजिए, कोई लचक पैदा ना कीजिए। लेकिन याद रखिए कि जहां भी मामला लोगों के साथ होता है, जहां भी इंसान का ताल्लुक दूसरे के साथ होता है, जहां दूसरे के साथ मिलने की बात होती, वहां आपको लचक के बगैर गुजारा ही नहीं। मसलन आप देखिए कि दो ईंटों को आपस में क्या चीज जोड़ती है, सख्त चीज नहीं जोड़ती, नरम चीज जोड़ती, सीमेंट जोड़ता है, और अगर वो सीमेंट पत्थर बना हुआ हो तो क्या होगा, वो दो ईंटों को नहीं जोड़ सकेगा, मजबूत इमारत नहीं बन सकती। इंसानी ताल्लुकात भी इसी तरह हैं। इंसान अपने मामले में अपनी जात की इस्लाह के लिए ईंट बने, लेकिन जब उसको दूसरे के साथ मामला करना है तो बीच में ऐसा एरिया आएगा कि जो दोनों के दरमियान नरमी पैदा करके दोनों को जोड़ सकेगा। जब भी दो चीजों को आपस में एक दूसरे में फिक्स करना होता है तो फिर अगर एक दूसरे को राह नहीं देता तो वो चीज फिक्स नहीं हो सकती।
अगर दो लोग आपस में किसी भी मामले में इकट्ठे काम कर रहे हैं तो ये नहीं हो सकता कि सिर्फ एक ही की मानी जाए और फिर वो काम सही भी हो जाए। कभी एक झुकेगा और कभी दूसरा झुकेगा, कभी एक सुनेगा और कभी दूसरा सुनेगा, जब जाकर गुजारा होगा। लेकिन आमतौर पर लोगों को क्या चीज नहीं झुकने देती? अना, अना नहीं झुकने देती, अकड़। हाँ, और अना की वजह क्या होती है? तकब्बुर, अपने आप को बड़ी चीज समझना, खुद परस्ती, खुद को बड़ी चीज समझना, और कहीं भी थोड़ा सा इख्तलाफ हो जाए तो उसको अना का मसला बना लेना, इज्जत का मसला बना लेना कि इस शख्स ने मेरी बेइज्जती कर दी, इसने मेरी बात नहीं मानी या मैंने इसकी नहीं मानी, तो अब अगर मैं इसकी मान लूंगा तो क्या होगा? मैं तो इसके सामने छोटा हो जाऊंगा, मैं तो गिर जाऊंगा इसके सामने, मैं तो छोटा बन जाऊंगा, और फिर ये तो मुझे चबा देगा और ये तो मुझे तरने वाला बना देगा, और मुझे तो अपने उसूल पे कायम रहना, इसलिए मुझे वो करना है जो मुझे करना है। ये जिद और हठधर्मी का दूसरा नाम है। जब आपको दूसरों के साथ मिलके चलना है तो उसमें आपको झुकना पड़ेगा, टूटना पड़ेगा, और अगर आप नहीं टूटते खुद तो आपको तोड़ा जाएगा, आप वो फायदे नहीं उठा सकेंगे जो आप उठा सकते हैं। क्या चीज इंसान के अंदर नरमी ला सकती है? इंसान का ये एहसास कि मैं बंदा हूं, बड़ा सिर्फ अल्लाह है। कहीं भी ये ख्याल आ जाए कि मैं बड़ा हूं और फलां ने मेरी बड़ाई को चैलेंज कर दिया है और मेरी बात नहीं सुनी या मेरी नहीं मानी या मेरी बड़ाई को ठेस पहुंचा दी है, तो फिर फौरन जो ख्याल आपको ठंडा कर देगा वो ये कि बड़ाई तो अल्लाह के लिए, बड़ा तो सिर्फ अल्लाह है, मैं तो बड़ी नहीं। खा आप किसी के मुकाबले में वाकई बड़े हों भी उम्र के एतबार से, क्योंकि अल्लाह ने सबको एक जैसा नहीं बनाया, बहुत चीजों में फर्क रखा है। इंसान कंघी के दंदानों की तरह नहीं है बल्कि उंगलियों की तरह है, साइज में बड़े छोटे हैं, फिजिकली भी, उम्र के एतबार से भी, माल के एतबार से भी, अकल के एतबार से भी, इल्म के एतबार से भी। है ये फर्क या नहीं? ये फर्क है, इस फर्क को आप खत्म नहीं कर सकते। लिहाजा यकीनी तौर पर घर में कोई तो बड़ा होगा। अब आप अगर घर में बड़े हैं तो बहुत दफा ऐसा हो सकता है कि जब आपकी बड़ाई को ना माना जाए, जैसे बच्चे बाज़ों को तो अपनी मनमानी करते हैं, तो क्या करते हैं, दरअसल हमारी बड़ाई की नफी कर रहे होते हैं या हमें चैलेंज कर रहे होते हैं, हमारी बड़ाई की नफी कर रहे होते हैं या हमें चैलेंज कर रहे होते हैं। इसी तरह मसलन आप उस्ताद हैं तो अपने शागिर्द के मुकाबले में तभी उस्ताद हैं कि आपको अल्लाह ने इल्म ज्यादा दिया है, लेकिन बहुत दफा शागिर्द आपकी बात नहीं मानते तो क्या होगा, आपकी बड़ाई चैलेंज हो जाएगी। इसी तरह आपके पास माल है या आप समझदार ज्यादा हैं और दूसरा जो आपसे मामला कर रहा है वो इंतहाई नासमझ है, बेवकूफ है, और वो अपनी बेवकूफी की वजह से आपकी बात नहीं मान रहा, तो अब उसमें क्या हो गया, आपको उसने चैलेंज किया एक तरह से या आपकी बड़ाई को ठेस पहुंचाई, ऐसे में क्या होगा कि आप जरूर गुस्सा करेंगे, गुस्सा नहीं तो गम, क्योंकि गुस्सा किस पे आता है, अपने से छोटे पर, और गम किसके मुकाबले में होता है, जो अपने से बड़ा होता है। जब हम रिएक्ट नहीं कर सकते तो फिर हम अपने अंदर ही गम रख के खाते हैं खुद को। बहरहाल अब क्या है कि ऐसे मौके पर जहां आप देखें कि आपकी अना को ठेस लग गई है और आपको किसी ने गुस्सा दिला दिया है या आपको किसी ने रंजीदा कर दिया है या आपको किसी ने हर्ट कर दिया है, जिस पर आप खुद भी वॉच कर रहे हैं और जायजा ले रहे हैं कि क्या क्या बातें आपको लोगों की तकलीफ दे रही हैं या दी हैं, ऐसे मौके पर फिर पलट कर तकलीफ देने वाले के साथ अच्छा बनना, दुख देने वाले के साथ भलाई करना, किसी की सख्ती के जवाब में नरमी करना सिर्फ उस वक्त मुमकिन हो सकता है जब इंसान फौरन अपने आप को ये सुझाए कि बड़ा तो सिर्फ अल्लाह है, मैं तो बड़ी नहीं। जो ही ये ख्याल दिल से निकलेगा अपनी बड़ाई का तो हर चीज आसान हो जाएगी, क्योंकि जो अपनी बड़ाई का ख्याल है ना, ये ऐसे जैसे गुब्बारे में फूंक भरी हुई होती है ना, तो उसमें क्या हो जाता है, अकड़ हो जाती है। जितना ज्यादा वो फूका हुआ होगा तो वो उतना ही अकड़ा हुआ होगा, और जो ही उसमें से फूंक निकलेगी तो क्या होगा, नरम हो जाएगा। तो हमारे अंदर जब तक अना की फूंक भरी हुई होती है,
अकड़ भरी हुई होती है, सख्ती होती है और हम समझते हैं हम बड़ी चीज हैं, तो फिर कभी भी इंसान दूसरे के साथ अच्छा अखलाक नहीं बरत सकता। और फिर हम खुद परस्ती का शिकार हैं या नहीं, अना का शिकार हैं या नहीं, ये कहां से पता चलेगा, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा कि हमारा लोगों के साथ मामला करते वक्त रवैया क्या है। और हम जब तक मुसलसल अपनी निगरानी खुद नहीं करेंगे और मुसलसल अपने आप को ये याद दहानी नहीं कराएंगे, तो उस वक्त तक मामला दुरुस्त नहीं हो सकता। और फिर आप देखिए कि जब आप लोगों के साथ अकड़ का मामला करते हैं तो आपको रिस्पांस भी कैसा मिलता है, यानी आप अगर किसी अकड़ने वाले के मुकाबले में आप भी अकड़ जाते हैं, कोई सख्ती कर रहा है आप भी सख्ती कर रहे हैं, ईंट का जवाब पत्थर से दे रहे हैं, क्या होगा? और ज्यादा फसाद और खराबी पैदा होगी। और खास तौर पर ऐसे लोगों के साथ कि जिनके अंदर कोई खौफ खुदा नहीं और कोई हया नहीं और कुछ नहीं, वहां कभी भी इस्लाह नहीं हो सकती। उसमें आप देखिए कि जब आप अकड़ के मामला करते हैं तो लोगों की अना जगा देते हैं, आप दूसरों की अना हट कर देते हैं। और जब अना जाग जाती है तो फिर नतीजा क्या होता है, मसला बढ़ता है, मसला बढ़ जाता है। और अगर आप नरमी से काम लेते हैं तो आप लोगों के जमीर को जगाते हैं, किसको जगाते हैं, जमीर को जगाते हैं। और जब आप किसी का जमीर जगा दें तो फिर क्या होता है, जब किसी का जमीर जाग जाए तो फिर आप उससे बदला ना भी लें तो क्या होगा, वो सही करेगा और वो खुद शर्मिंदा होगा, वो खुद रियलाइज करेगा कि उसकी गलती है। और अगर देखा जाए तो नरमी एक बहुत बड़ा हथियार है इस दुनिया में कामयाबी के लिए, और आखिरत में कामयाबी के लिए नरम रवैया बहुत बड़ा हथियार है। यही वो चीज है जिससे आप किसी का दिल जीत सकते हैं, सख्ती से किसी का दिल नहीं जीत सकते। और असल फातिह कौन होता है, जो दिल जीते। असल कामयाब वो है, असल फातिह वो है जो दूसरों के दिल जीत ले। और ये ऐसा नहीं कि कोई आपके साथ नरम है और आप भी नरम है, कोई हंस रहा है तो आप भी हंस रहे हैं तो आप समझे कि आपने किसी का दिल जीत लिया, नहीं, ये दिल जीतना नहीं होता। दिल जीतना क्या है कि कोई आपके साथ अच्छा है तो भी और बुरा है तो भी आप अपना काम करवा सकें जो आप चाहते हैं। और इसमें हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह लोगों को वो सब सिखा दिया जो आप सिखाना चाहते थे, किस वजह से, नरमी की वजह से। इसीलिए हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्त लहुम वलो कुन्त फज़्ज़न ग़लीज़ल क़ल्बि लन फद्दू मिन हौलिक। कि अगर आप सख्त होते, बदखुल्क होते, सख्त मिजाज होते तो ये सब आपसे भाग जाते। तो ये अल्लाह की खास रहमत है आप पर कि आप लोगों के लिए नरम वाके हुए। आपकी नरमी की वजह से आपके दुश्मनों के भी जमीर जागे, अना नहीं जागी, जमीर जागे। जब जमीर और कॉन्शियस जाग गए उनके तो फिर पैगाम डालना, मैसेज देना आसान हो गया। आप देखिए कि जब आप सख्ती करते हैं ना तो ये ऐसे ही जैसे आप कांटे बो रहे हैं अपने लिए, इससे लड़े, उससे झगड़े, उसको डांटे, उस पर चीखे, उसके साथ बदतमीजी की, उस पर चिल्लाए, नतीजा क्या हुआ, चारों तरफ लोगों को अपना दुश्मन बना लिया। तो आप फिर खुद किस में जीते हैं, जब आपने इसको भी छेड़ लिया, इसको भी अपने खिलाफ कर लिया, उसको भी कर लिया, उसको भी, उसको भी, हर एक के दिल में अपनी नफरत के बीज बोलिए, तो खा कोई डर के मारे आपके सामने बोल नहीं सकता, खा कोई डर के मारे आपको कुछ जवाब नहीं भी दे सकता। लेकिन कभी झांक के देखिए अपने आप में कि उसके दिल में आपकी इज्जत कितनी है, वो कितनी खुशी से आपकी बात मानता, किस खुशी से आपका काम करना चाहता है, किस खुशी से आपकी बात सुनना चाहता है। और यही वजह है कि आज हमारा दीन और दीन का जो असर है वो बढ़ता नहीं, क्योंकि दीन सिखाने वालों में और दीन फैलाने वालों में वो पैगंबराना अखलाक नहीं रहा। तो दीन सिर्फ बातें करने से नहीं फैलता, दीन रवैये और मामले से फैलता है। और इसीलिए आप देखते हैं कि बाज़ औक़ात वो सबसे बड़ा रिएक्शन खुद अपने करीब के लोगों में होता है। कि आप अपने बच्चों को कुछ सिखाना चाहते हैं, वो सुनने का नाम ही नहीं लेते, क्यों, इसलिए कि आपका रवैया उनके साथ वो नहीं कि जिससे वो आपकी तरफ खिंचे। अगरचे कुदरती तौर पर माँ बाप के दिल में मोहब्बत होती है बच्चों के लिए,
लेकिन फिर भी जब तक एक्स्ट्रा केयर और एक्स्ट्रा एफर्ट के साथ आप उनको करीब नहीं करते, उनकी जहालत और नादानियों को बर्दाश्त करते हुए, तो फिर क्या होता है, घरों में दीन के खिलाफ रिएक्शन हो जाता है, घर वाले सपोर्टिव नहीं रहते, और जिसके घर से तआवुन न रहे वो फिर आगे नहीं बढ़ सकता, वो ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। तो बात यह है कि जब आप दूसरों के साथ नरमी का रवैया अख्तियार करते हैं तो दूसरे लाजमन आपकी इज्जत करते हैं, उनके दिलों में आपके लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है, और जब दिलों में मोहब्बत पैदा हो जाती है तो वो हर कीमत पे आपसे तआवुन करने को तैयार हो जाते हैं, आपके मददगार बन जाते हैं, आपके लिए सहूलत पैदा कर देते हैं, वरना हर चीज बनी बनाई भी खत्म हो जाती है और आसान काम भी मुश्किल हो जाते हैं। तो खुलासा यह है कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी आसान हो और मुश्किलात कम हो, तो उसके लिए पत्थर नहीं फूल बनना होगा, सख्त नहीं नरम बनना होगा, और फिर आप देखें कि इसी जिंदगी में आप इससे कई गुना ज्यादा काम कर सकते हैं। लेकिन ऑफ कोर्स अल्लाह की मदद के बगैर कोई चीज हो नहीं सकती। तो फिर जब तक बंदे का मामला अल्लाह ताला से दुरुस्त ना हो तो कुछ भी दुरुस्त नहीं हो सकता। तो हुस्न अखलाक की बुनियाद क्या है? अल्लाह का डर, तन्हाई में भी और लोगों के सामने भी, ऐसा डर कि खुद को हम खुद ही सजा दे सकें, इससे पहले कि लोग हमसे नफरत करें और लोगों की नजर में हम गिरें, हम खुद को खुद अपनी नजरों से देखकर अपनी इसलाह कर लें। तो रिफ्क जो है नरमी और जेंटलनेस और अच्छे मामले का नाम है। अब आप किताब खोल लीजिए इस तमहीद के बाद। قال الله تعالى واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين سورة الشعراء। अल्लाह ताला का इरशाद है, और ईमान लाने वालों में से जो लोग तुम्हारी पैरवी इख्तियार करें उनके साथ तवाजो से पेश आओ, नरमी से पेश आओ। ये किसको कहा जा रहा है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। क्या कि जो आप पर ईमान ला रहे हैं, जाहिर है कि आप पैगंबर हैं, आपका मकाम और मर्तबा बड़ा है, और बाकी सब आपके फॉलोअर्स हैं, अपने फॉलोअर्स के साथ गोया आपने से छोटों के साथ क्या करें, उनके सामने अपने कंधे झुका के रखें। बड़ों के सामने तो मजबूरन भी झुकाने पड़ते हैं, यानी अगर आपके सामने कोई बड़ा है तो आपको झुकना पड़ेगा। लेकिन यहां किसके आगे झुकने को कहा जा रहा है? क्या समझ में आती बात? दुनिया का सबसे बड़ा इंसान है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे कहा जा रहा है, यानी आपके मर्तबे और मकाम से बड़ा किसी का मकाम नहीं है इंसानों में से, उनसे कहा जा रहा है कि आप अपने से छोटों के साथ कैसे पेश आए, कंधे झुका के रखें। जनाह किसको कहते हैं? कंधा, बाजू, विंग, पर, अपने पर झुका दें। किसके लिए? अपने पैरोकारों के लिए, अपने साथियों के लिए। क्या सबक है हम सब के लिए? हम में से जो जिस भी बड़ाई के मकाम पर है, खा माँ है या बड़ी बहन है या उस्ताद है या कोई लीडर है या वट एवर कुछ भी, क्या उसके लिए नमूना है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में? क्या करें? अकड़ने वाले तो ये नहीं कर सकते। फिर हम किस सुन्नत की पैरवी के दावे करते हैं? हम गर्दन अकड़ा के क्यों रखते हैं कि अगर हमने नीचे कर दी तो क्या होगा? अंदर की आवाज कहती है छोटे हो जाओगे। शैतान क्या वसवसा डालता है? लोगों के लिए तरन वाला बन जाओगे। अब यहां तो तुम्हें हक है ना कि तुम बड़े बन के दिखाओ। बड़ा बनना सिर्फ अकड़ना नहीं है, बड़े बनने के लिए और बहुत सी चीजें। वख्फ़िज़ जनाहका लिमन इत्तबअका मिनल मुमिनीन, माँ बाप के लिए झुकने का हुक्म तो दूसरी जगह है ही कि माँ बाप के लिए क्या करो, आजी से पेश आओ कंधे झुका के। तो वहां क्या है? बड़े के सामने छोटे का झुकना, और यहां छोटों के सामने बड़े का झुकना, गोया सबके लिए ही झुकने का हुक्म। قال الله تعالى أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين, अल्लाह ताला का इरशाद है जो मोमिनों पर नर्म और कुफार पे सख्त होंगे। सहाबा-ए-किराम की खसूसियत कुरान पाक में बताई गई है। तो गोया
ऊपर वालों के मुकाबले में भी नरम, नीचे वालों के मुकाबले में भी नरम, और साथ वालों के बराबर वालों के लिए भी नरम। क्या दलील है? बड़ों के सामने झुकने की, माँ बाप के सामने झुकने का कुरान ने हुक्म दिया। छोटों के सामने झुकने की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया। और साथियों के लिए, साथ बराबर वालों के लिए सहाबा इकराम की मिसाल दी गई कि आपस में एक दूसरे के लिए नरम हैं। अन आयशा अन्नह कालत قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله عز وجل بأهل بيت خيرا أدخل عليهم الرفقة رواه أحمد أنا عائشة عائشة رضي الله تعالى عنها سے روایت ہے أنها قالت کہتی ہیں قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا إذا أراد الله जब इरादा करता है अल्लाह ताला अज़्ज़वजल्ला अज़्ज़वजल बे अहल बैतिन किसी घर वालों के साथ, बैत घर को कहते हैं और अहल बैत घर वाले, किसी घराने के साथ खैरन भलाई का, यानी जब अल्लाह चाहता है कि किसी घर पे या किसी घराने पे भलाई हो, अदखला दाखिल कर देता है, अलैहिम उन पर अर्रिफ़का नरमी। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब अल्लाह ताला किसी खानदान के लिए भलाई चाहते हैं तो उनमें नरमी डाल देते हैं, यानी उस घराने के अंदर जो चीज प्रवेल करती है, जो उस घराने का एक आम उसूल है, या उस घर के अफराद के आपस के ताल्लुकात नरमी पर मबनी है, तो वहां खैर ही खैर है, बरकत ही बरकत है, भलाइयां ही भलाइयां हैं, गोया उनके लिए भलाइयों के दरवाजे खुल जाते हैं। हदीस की राविया आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है, जो कि खुद अपनी जिंदगी में, अपने घराने में, वालिद के घर भी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर भी नरमी और शफकत को देखती रही, और फिर आपके अपने अखलाक और मिजाज के अंदर भी वो नजर आती है। कौन थी हजरत आयशा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया थी। इनका जो नसब बयान किया जाता है, उम्मुल मोमिनीन सैयद आयशा बिन्त अबी बकर सिद्दीक कुरैशिया तैमिया मक्किया, इनको उम्मुल मोमिनीन कहा जाता है, नाम आयशा है, अबू बकर की बेटी हैं, कुरैशिया हैं यानी खानदान कुरैश से ताल्लुक रखती हैं, तैमिया है उनके कबीला तैम की तरफ इनकी नस्बत है, और मक्किया है क्योंकि मक्का में पैदा हुई। वालिद और वालिदा दोनों ही सहाबी थे, दादा को भी ये सादत नसीब हुई। हजरत फातिमा से 8 साल छोटी थी, मक्का में पैदा हुई, और उस वक्त जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का ऐलान हो चुका था, यानी मुसलमान खानदान में पैदा हुई, यानी हजरत अबू बकर इस्लाम ला चुके थे। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी महबूब थी, इसके बारे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अम्र इब्न अल आस जो 8 हिजरी में मुसलमान हुए, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों में सबसे ज्यादा आपको प्यारा कौन है? फरमाया आयशा। उन्होंने पूछा मर्दों में से? फरमाया उसका बाप। और सहाबा कराम को ये बात बहुत अच्छी तरह पता थी कि आप हजरत आयशा से कितनी मोहब्बत करते हैं, लिहाजा रिवायात में आता है कि जिस दिन आप हजरत आयशा के घर होते, सहाबा कसरत से आपके यहाँ तहाइफ भेजते ताकि आपकी खुशी हासिल कर सके। और मुतअद्दद वाकयात हमें मिलते हैं जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ हजरत आयशा आ गई, यानी रुखसती हो गई, जो कि जंग बदर के बाद हुई। जैसा कि आप जानते हैं कि बदर का मौका जो था मुसलमानों के लिए बहुत खुशी का मौका था, तो उसके बाद फिर हजरत आयशा की रुखसती हुई, और शव्वाल ही में निकाह हुआ था और शव्वाल ही में रुखसती हुई थी, तो उनको शव्वाल का महीना बहुत पसंद था। बहरहाल आप उस वक्त उम्र में छोटी थी और खेलने से दिलचस्पी थी। वो अपने बारे में खुद कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर तशरीफ लाते तो मैं सहेलियों के साथ, गुड़ियों के साथ खेलती थी, और जब आप तशरीफ लाते तो मेरी सहेलियां इधर उधर छुप जाती, तो आप एक एक को ढूंढते और कहते कि तुम खेलो, यानी खेलने को इनकरेज करते। अब आप देखिए कि आप एक नबी हैं और आपका घराना जो है वो दुनिया भर के लिए एक रोशनी का जरिया है, लेकिन उम्र की रियायत रखते हुए कि इस उम्र में एक बच्ची के शौक क्या हो सकते हैं, और ये बिल्कुल इब्तदाई दिनों की बात है,
कि जाहिर है कि बाप के घर से आई हैं और अभी तबीयत में वो संजीदगी नहीं है, बचपन से ही इंतहाई जहीन थी, लेकिन यहाँ आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरमी और शफकत को देख सकते हैं कि वो मिजाज का कितना एतबार करते हुए, रियायत करते हुए उनको, और न सिर्फ ये कि उनको बल्कि उनकी दोस्तों को भी इनकरेज करते हैं। इसी तरह वो वाक्या भी आपको याद होगा जब एक मौके पर एक वक्त मस्जिद नबी में आया और हबशियों का तमाशा था, तो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि मैं आपके कंधे पर सर रख कर देखती रही, उस वक्त तक आप खड़े रहे जब तक मैं थक न गई, जब तक मैंने ना कहा कि हाँ अब बस। खुद भी आपने देखा उस खेल को और हजरत आयशा को भी दिखाया। अरे बुखारी की रिवायत है। फिर इसी तरह आप देखते हैं कि एक और मौका जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो आपके घर तशरीफ लाते हैं, तो हजरत आयशा और हुजूर के दरमियान कुछ बात चल रही है और हजरत आयशा गुस्से से बोल रही हैं, तो हजरत अबू बकर देखते ही हजरत आयशा की तरफ दौड़ते हैं कि इनको एक लगाएं, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन आगे आ जाते हैं। और फिर हजरत अबू बकर वापस चले जाते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, देखो आयशा मैंने तुम्हें कैसे बचाया। अब यह है नरम मिजाजी का एक बेहतरीन नमूना। बहुत इब्तदाई उम्र में आपसे निकाह हो गया था और फिर शादी हुई, तो बराह रास्त आपसे बहुत कुछ सीखने का उन्हें मौका मिला, और ये वजह है कि बाद की जिंदगी में आप लोगों के लिए एक बेहतरीन मौलिमा थी। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इल्म के बारे में मुख्तलिफ सहाबे कराम और जो आपके शागिर्द हैं वो अपना ओपिनियन क्या देते हैं या आपके बारे में क्या कहते हैं। उर्वा बिन जुबैर जो हैं ये मदीना के मुफ्ती रहे हैं आगे जाकर, आपके भांजे भी हैं, इन्होंने सब कुछ हजरत आयशा से सीखा बुनियादी तौर पर, यानी हजरत आयशा इनकी मौलिम थी। वो कहते हैं कि मैं सैयदा आयशा की सोबत में रहा, यानी कि कई साल तक मैं उनके पास रहा, मैंने कभी किसी को किसी आयत, किसी फरीजे, किसी सुन्नत, किसी शेर, किसी लड़ाई, किसी हसब नसब में, किसी फैसले या तिब में आपसे बड़ा आलिम या रिवायत करने वाला नहीं देखा। ये उनके भांजे कहते हैं कि जितना आपका इल्म था आपसे बढ़ के मैंने किसी और में उतना इल्म नहीं देखा। मैंने पूछा, खाला जान तिब कहां से सीखी आपने? फरमाया, मैं बीमार हो जाती, मेरे इलाज के लिए कोई चीज बयान की जाती, या कोई और बीमार हो जाता उसके लिए कोई दवा बयान करता, मैं लोगों से सुनती कि बाज को दवाई वगैरह बता रहे हैं, तो मैं उन सब चीजों को जबानी याद कर लेती थी। लिखने पढ़ने के लिए इतनी कापियां तो नहीं थी, मतलब भर भर के रख देते और फिर उसके बाद याद कुछ भी नहीं होता, और जब अमल का वक्त आए तो सब गायब। तो वो कहती है कि मुझे कोई इलाज बताता, किसी और को बताता, या लोग आपस में एक दूसरे को बताते। तो इसमें आप देखिए कि उनकी लिसनिंग कैसी थी, सिर्फ सुनती नहीं थी, सुन के फिर उसको महफूज कर लेती थी। उर्वा बिन जुबैर फरमाते हैं कि मैंने आपके बहुत से इल्म के बारे में कोई सवाल ही नहीं किया, यानी इतना कुछ सीखा कि बहुत कुछ मुझे पूछना भी ना पड़ा। इमाम मसरूक जो है उन्होंने हजरत आयशा से बहुत सी अहादीस रिवायत की हैं, उनसे पूछा गया क्या हजरत आयशा मीरास का इल्म अच्छी तरह जानती थी, यानी इल्म वरासत। तो मसरूक कहते हैं, अल्लाह की कसम मैंने बड़े बड़े सहाबा कराम को देखा कि वो मीरास के बारे में सैयदा आयशा से सवाल किया करते थे। वो कहते हैं कि मैंने बुजुर्ग सहाबा कराम को देखा, यानी उम्र में भी बड़े और इल्म में भी बड़े, कि वो उनसे मीरास के बारे में पूछते थे। अबू मूसा अशरी रिवायत करते हैं, हम असहाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब किसी मसले में कोई मुश्किल पेश आती और हमने उस मसले के बारे में सैयदा आयशा से पूछा, तो हमने उस मसले का इल्म उनके पास पाया। कभी हमें महरूमी नहीं हुई कि हम जाएं कुछ पूछने के लिए और वो कहें कि मैं नहीं जानती। और कहा जाता है कि अगर सैयदा आयशा के इल्म का तमाम औरतों से मुआजना किया जाए तो उनका इल्म बढ़कर होगा, यानी दौरे नबुव्वत की जितनी भी खवातीन थी या बाद के जमानों में भी दीन का इल्म जितनी भी औरतों के पास है उन सबको इकट्ठा कर लिया जाए तो उस पर हजरत आयशा का इल्म जो है वो हावी होगा, भारी होगा। फिर इसी तरह अता इब्ने अबी रबाह, वो एक ताबी हैं, वो कहते हैं कि सैयदा आयशा सब लोगों से ज्यादा फकीह और आम मसाइल में सब लोगों से ज्यादा अच्छी राय रखने वाली थी। फिर इसी तरह यह है कि न सिर्फ ये कि इल्म में बहुत आगे थी, अमल में भी बहुत आगे थी, यानी जो कुछ पास होता वो सदका कर देती थी। सैयदना उर्वा बिन जुबैर कहते हैं, मैंने सैयदा आयशा को देखा कि वो 70,000 तकसीम कर रही हैं। अब यहां दिरहम दीनार का लफ्ज नहीं, इसलिए मैं कुछ ऐड नहीं कर सकती कि 70,000 तकसीम कर रही हैं और खुद अपनी कमीज के गरेबान को पैवन लगा रखा है।
یعنی دینے میں اتنی آگے تھی اور اپنی ذات پہ خرچ کرنا بھول جاتی۔ ایک دفعہ معاویہ بن ابی سفیان نے حضرت عائشہ کے پاس 100,000 درہم بھیجے، اور وہ کہتے ہیں، کیونکہ بھانجے ہیں، پاس ہی رہتے تھے، اور وہ کہتے ہیں اللہ کی قسم شام نہ پڑنے دی کہ سب تقسیم کر دیے۔ آپ کی کنیز نے کہا کاش اگر آپ 1 درہم کا ہمارے لیے گوشت خرید لیتی۔ تو انہوں نے کہا اگر تو یہ بات نہ کہتی تو کیا ہوتا، یعنی اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا، یا اگر کہنا تھا تو جب پہلے کہتی، اب جب دے چکے تو دے کے کیا پچھتانا۔ اور بہت سے واقعات ان کی سخاوت کے۔ پھر اسی طرح روزے کثرت سے رکھتی تھی، حج کا بھی بہت شوق تھا، اور ان کے مقام کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں کہ یہ بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، یہ جبریل آپ کو سلام کہتے ہیں، کہتی ہیں کہ انہیں بھی سلام ہو اور اللہ کی رحمت ہو ان پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو کچھ دیکھتے ہیں ہم نہیں دیکھ پاتے۔ یعنی آپ تو ان کو دیکھ رہے ہیں کیونکہ جبریل پاس تھے، انہوں نے سلام دیا تو پھر آپ نے آگے پہنچایا اور پھر بہت اچھی طرح جواب دیا۔ آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ ھذا جبریل یقرأ علیک السلام، قالت وعلیہ السلام ورحمۃ اللہ، زیادہ احسن انداز میں جواب دیا اور کہا جو آپ دیکھتے ہیں وہ ہم نہیں دیکھ سکتے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت فصیح اللسان تھی، یعنی بولنے میں بہت اچھی تھی، اور ان کے بارے میں معاویہ بن ابی سفیان کہتے ہیں کہ واللہ ما سمعت قط ابلغ من عائشہ، اللہ کی قسم میں نے سیدہ عائشہ سے بڑھ کر کسی کو فصیح و بلیغ کلام کرتے ہوئے نہیں سنا۔ احنف بن قیس، جو خود ایک بہت بڑے فصیح و بلیغ انسان ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم اور ان کے بعد آنے والے خلفاء کے خطبے سنے ہیں، میں نے اللہ کی مخلوق کے منہ سے سیدہ عائشہ سے بڑھ کر فصیح و بلیغ کلام نہیں سنا۔ یعنی میں نے خلفاء کے خطبے بھی سنے اور حضرت عائشہ کا کلام بھی سنا ہے، لیکن جو کلام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تھا وہ کسی اور کا نہیں تھا۔ اور حافظہ اتنا اچھا تھا کہ بعض اوقات مسلسل اشعار سنایا کرتی تھی جو مختلف قصائد کے تھے، اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے لبید بن ابی ربیعہ کے 1,000 شعر یاد کیے ہیں، یعنی حضرت عائشہ کو بے شمار شعر یاد تھے۔ اور پھر لوگوں کو تلقین کرتی تھی کہ لوگوں اپنے بچوں کو شعر سکھاؤ، اپنے بچوں کو شعر سے سیراب کرو، اس سے ان کی زبانوں میں مٹھاس پیدا ہوگی، یعنی بہترین عربی زبان جب آئے گی، جب عربی کلام ان کو آئے گا، یعنی وکابلری بڑھے گی۔ آج آپ دیکھیں کہ بچوں کو ابتدا میں کیا سکھاتے ہیں، پوئٹری سکھاتے ہیں، نرسری رائمز، اور ابتدا میں نظمیں وغیرہ بچوں کو یاد کراتے ہیں۔ پھر اسی طرح عروہ بن زبیر فرماتے ہیں کہ سیدہ عائشہ کو کوئی چیز درپیش آتی تو فوراً شعر سے جواب دیتی، یعنی باتوں میں بھی ان کے بہت سے شعر ہوتے۔ اور اسی طرح جب کوئی عورت شادی ہو کر آتی تو اس کو بھی نصیحت کرتی، جو رشتے کی تلاش میں ہوتا اس کو بھی نصیحت کرتی ہیں۔ ایک موقع پہ کہتی ہیں کہ نکاح ایک بندھن ہے، تم میں سے ہر ایک کو خوب دیکھ لینا چاہیے کہ اپنی بچی کو وہ کس کے ساتھ باندھ رہا ہے۔ اور اسی طرح یہ بھی کہتی کہ چھوٹی عمر کی بچی کی دلچسپی کا لحاظ رکھو اور اندازہ لگایا کرو جو کھیل کود میں دلچسپی رکھتی ہے، یعنی اس کے لیے ویسا ہی ماحول فراہم کرو۔ اسی طرح شادی شدہ خواتین کو بھی نصیحت کرتی کہ تم اپنے خامدوں کے لیے دل میں گھر کر جانے والی خوشبو استعمال کیا کرو۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث بھی روایت کرتی ہیں، آپ نے جو حدیث فرمائی ہے کہ دنیا ایک ساز و سامان ہے اور بہترین چیز اس میں نیک عورت ہے۔ پھر اسی طرح رزق کے بارے میں لوگوں کو کہتی کہ دنیا کے کونوں میں رزق تلاش کرو، یعنی ایک جگہ بیٹھے نہ رہو، اگر ایک جگہ نہیں ہے تو اس کے لیے کہیں اور چلے جاؤ۔ یہ حضرت عائشہ کا قول ہے کہ دنیا کے کونوں میں رزق تلاش کرو۔ پھر اسی طرح اور بھی آپ کے بہت سے زرعی اقوال ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بے پناہ ذہین اور صاحب علم خاتون تھی۔ بہرحال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی سے یہ حدیث روایت ہے کہ کسی خاندان میں جب اللہ تعالی بھلائی چاہتے ہیں تو ان کے اندر نرمی پیدا کر دیتے ہیں۔ اگلی حدیث ہے، ان ابی الدرداء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من اعطی حظہ من الرفق فقد اعطی حظہ من الخیر ومن حرم حظہ من الرفق فقد حرم حظہ من الخیر، رواہ الترمذی۔ ان ابی الدرداء،
ابو الدرداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من جو کوئی اعطیا دیا گیا، حظہ اپنا حصہ، من الرفق نرمی میں سے، فقد پس تحقیق، اعطیا دیا گیا، حظہ اپنا حصہ، من الخیر خیر میں سے، ومن حرم اور جو محروم کیا گیا، حظہ اپنے حصے سے، من الرفق نرمی سے، فقد حرم پس تحقیق وہ محروم کیا گیا، حظہ اپنے حصے سے، من الخیر خیر کے۔ رواہ الترمذی، اسے ترمذی نے روایت کیا، کتاب البر والصلۃ۔ سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو نرمی میں سے حصہ ملا تو اسے خیر میں سے حصہ ملا، اور جو کوئی نرمی کے حصے سے محروم رہا وہ خیر سے محروم رہا۔ جیسے پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ جب انسان دوسروں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہے تو وہ اپنے ارد گرد پھول اگاتا ہے، اور اگر انسان لوگوں کے ساتھ سختی کا رویہ اختیار کرتا ہے تو وہ اپنے ارد گرد کانٹے بوتا ہے، اپنے لیے خود مشکلات کھڑی کرتا ہے۔ اور اس میں آپ اپنے گھر میں بھی دیکھ سکتے ہیں، آپ جہاں کہیں بھی لوگوں کے ساتھ ہیں۔ ان جریر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، حضرت جریر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یحرم الرفق جو محروم کر دیا گیا نرمی سے، یحرم الخیر وہ محروم کر دیا گیا خیر سے، بھلائی سے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو شخص نرمی سے محروم رہا وہ خیر سے محروم رہا۔ یعنی دنیا میں بعض اوقات جب ہمیں کوئی خیر نہیں ملتی یا خیر ہم سے دور ہوتی ہے تو ہم بعض اوقات دوسروں کو بلیم کرتے ہیں، یعنی ہم جب کسی چیز سے محروم ہوتے ہیں تو ہم سب اپنا اپنا جائزہ لیں کہ کن کن چیزوں سے مجھے محرومی نظر آتی ہے، کیا چیزیں ہیں میری زندگی میں جو میں چاہتی ہوں کہ مجھے ملیں۔ پھر آپ اندازہ کریں، خود ہی انالائز کریں کہ یہ چیز مجھے کیوں نہیں مل پا رہی۔ بعض اوقات ہم کہتے ہیں تقدیر میں نہیں، قسمت، سب باتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ تقدیر ہمارے اوپر اثر ضرور کرتی ہے لیکن اس کا حصہ 10% ہے، اور باقی 90% حصہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تدبیر کے لیے رکھا ہے، بندوں کو آزادی دی ہے اور ان کے عمل اس میں اثر رکھتے ہیں۔ اور کہتے ہیں نا کہ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ، ہر انسان کا شگون اس کی گردن میں لٹک رہا ہے۔ کیا مطلب؟ کہ ہمارے بہت سی محرومیاں جن کو ہم صرف تقدیر کا حصہ کہہ دیتے ہیں اس میں ہمارا اخلاق بھی شامل ہوتا ہے۔ تو ہم سب اپنے اوپر خود غور کریں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ایک خیر جو مجھے ملنے والی تھی صرف اس لیے مجھ سے دور ہو گئی یا رہ گئی کہ میں نے اس وقت اچھے اخلاق کا مظاہرہ نہیں کیا، یا اخلاق جو ہے اس میں کمی کی، اور اخلاق کا پہلا سبب یعنی نرمی میں۔ ان عائشة زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، یا عائشة ان اللہ رفیق یحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه، رواه مسلم، كتاب البر والصلة۔ انا عائشہ، حضرت عائشہ سے روایت ہے، زوج النبی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ، ان بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عائشہ، اے عائشہ، ان اللہ بے شک اللہ تعالی رفیق نرمی کرنے والا ہے، یحب الرفق نرمی پسند کرتا ہے، ویعطی اور دیتا ہے، عطا کرتا ہے، بخشتا ہے، علی الرفق نرمی پر، یعنی نرمی کی وجہ سے، ما لا جو نہیں، یعطی وہ عطا کرتا، علی العنف سختی پر، وما لا اور جو نہیں، یعطی عطا کرتا، علی ما سواہ اوپر اس کے جو اس کے سوا ہو، یعنی جو چیز نرمی سے مل سکتی ہے وہ اس کے سوا کسی دوسرے طریقے سے مل ہی نہیں سکتی۔ رواہ مسلم، کتاب البر والصلۃ۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
जोजा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, बेशक अल्लाह ताला नरमी करने वाला है, नरमी को पसंद फरमाता है, नरमी पर वो जो कुछ अता फरमाता है वो सख्ती पर और उसके अलावा किसी चीज पर अता नहीं फरमाता। यानी इंसान को नरमी के जरिए वो कुछ मिल सकता है जो नरमी के अलावा किसी दूसरे तरीके से मिल ही नहीं सकता, पा ही नहीं सकते। तो हम सबको पाने के लिए इस जिंदगी में और आखिरत, तो फिर आखिरत है, आखिरत में भी पाने के लिए, कुछ भी हासिल करने के लिए, खैर बरकत नेमतें, क्या करना होगा? अपने रवैयों में नरमी और लचक लानी होगी। नरमी और लचक, और नरमी और लचक कहाँ कहाँ, बात में भी, लहजे में भी, लेन देन में भी, लोगों की ज्यादतियों और सख्तियों पर भी, और फिर इसी तरह चाल में भी। क्योंकि नरमी सिर्फ कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसे हम पकड़ के नरम कर लेंगे कूट के या तोड़ के, ये हमारे अपने मिजाज के अंदर खुद को खुद तोड़ना पड़ेगा। और सबसे पहली चीज जो हम अपने ऊपर चेक रख सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं वो अपनी गुफ्तगू है, कि हम जब किसी के साथ बात करते हैं तो क्या तरीका इख्तियार करते हैं। अन आयशा रदियल्लाहु अन्हा अन यहूद अतव नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकालु अस्सलामु अलैका قال وعليكم فقالت عائشة السلام عليكم ولعنكم الله وغضب عليكم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مهلا يا عائشة عليك بالرفق وإياك والعنف والفحش قالت أولم تسمع ما قالوا قال أولم تسمعي ما قلت رددت عليهم فيستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم في رواه البخاري। अन आयशा रदियल्लाहु अन्हा, हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, अन्नल यहूदा, बेशक यहूद, अतवु आए, अन्नबिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, फकालू, तो वो कहने लगे, अस्सामु अलैका, आप पर मौत हो, काला, फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, व अलैकुम, और तुम पर भी, फकालत आयशा, तो कहने लगी आयशा, अस्सामु अलैकुम, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो वालेकुम कह के खामोशी इख्तियार कर ली। हजरत आयशा ने खूब जवाब दिया, अस्सलामु अलैकुम, तुम पर मौत हो, वलानकुमुल्लाह, तुम पर अल्लाह की लानत हो, वगदब अलैकुम, तुम पर अल्लाह का गजब टूटे। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महलन, ठहर जाओ या आयशा, ए आयशा ठहर जाओ, ठहर जाओ, रुक जाओ, अलैकि बिर्रिफ़्क़, तुम पर लाजिम है नरमी। अब होना तो ये चाहिए था कि आप और दाद देते, खूब सुनाई, बहुत अच्छा किया, मुंह तोड़ जवाब दिया, ऐसा ही करना चाहिए था, नहीं। अब आप देखिए कि आप बीच में पढ़ते कहते आयशा रुक जाओ, नहीं, नरमी नरमी, बजाय इसके कि उनको कुछ कहें जिन्होंने गलत जबानी इख्तियार की, आप अपने घर की खबर लेते और कहते नहीं, नरमी, अलैकि बिर्रिफ़्क़ व इय्याकि, और बचो तुम वल उन्फा, और सख्ती से, वल फहशा, और फहश से यानी बेहयाई से। बेहयाई इसमें क्या थी? लानत और गजब की बात। कालत, कहने लगी, अवलम तस्मा, जस्टिफिकेशन देने लगी, क्या आपने सुना नहीं, मा कालू, जो इन्होंने कहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सुना नहीं जो कह रहे थे? काला, आपने फरमाया, अवलम तस्मई, क्या तूने नहीं सुना, माकुल, तो जो मैंने कहा है, तुम्हें उनकी बात तो सुनाई थी, मेरी नहीं सुनाई थी, रदत तो अलैहिम, मैंने उनको जवाब दे दिया, फयुस्तजाबुली, तो दुआ कबूल की जाती है मेरे लिए, फीहिम, उनके मामले में, वला युस्तजाबुलहुम, और नहीं दुआ कबूल की जाती उनकी, फीया, मेरे मामले में, जो उन्होंने मुझे बददुआ दी वो कबूल नहीं होगी, हाँ जो मैंने जवाब में कहा वो कबूल हो जाएगा। यानी जो किसी के लिए बुरा करता है दरअसल अपने लिए कर रहा होता है। तो इसे बुखारी ने रिवायत किया। सैयद आयशा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि यहूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, अस्सलामु अलैका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वा अलैकुम, लेकिन सैयद आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, अस्सलामु अलैकुम वलअनकुमुल्लाह वगदब अलैकुम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठहरो आयशा, नरम खुई इख्तियार करो और सख्ती और बदकलामी से हमेशा परहेज करो। उन्होंने कहा कि आपने नहीं सुना कि यहूद क्या कह रहे थे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने नहीं सुना कि मैंने उन्हें क्या जवाब दिया? मैंने उनकी बात उन्हीं पर लौटा दी, मेरी उनके बारे में दुआ कबूल की गई,
اور ان کی میرے بارے میں قبول نہیں کی گئی۔ ان عائشہ تزوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ فرماتی ہیں، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتی ہیں، قالا کہ آپ نے فرمایا، ان الرفق لا یکون فی شیئن، بے شک نرمی نہیں ہوتی کسی چیز میں، الا مگر زانہ اسے خوبصورت بنا دیتی ہے، ولا ينزع من شيء، اور نہیں نکالی جاتی کسی چیز سے، الا شانہ مگر اس کو بدنما بنا دیتی ہے، عیب دار کر دیتی ہے۔ رواہ مسلم، کتاب البر والصلہ۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس چیز میں بھی نرمی ہوتی ہے وہ اسے زینت دار بنا دیتی ہے، اور جس سے یہ نکال دی جاتی ہے اسے عیب دار کر دیتی ہے، یعنی جہاں نرمی ہوگی وہاں خوبصورتی ہوگی، رنگ و خوشبو ہوگی، اور جہاں سے نکل جائے گی وہ چیز جیسے پھول سوکھ جاتا ہے اور ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے، بے روح ہو جاتا ہے۔ تو جس انسان کے اندر نرمی ہوگی اس کے اندر ایک خاص اٹریکشن ہوگی، اور جس میں سختی ہوگی اس کے اندر وہ اخلاق کی خو نہیں ہوگی۔ عن عبداللہ ابن مسعود قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا اخبرکم، کیا میں نہ خبر دوں تم کو، بمن، اس کے بارے میں جو، یحرم، حرام ہے، علی النار، آگ پر، و اور بمن، ساتھ اس کے جو، تحرم، حرام ہے، علیہ، اس پر، النار، آگ، علی کل قریب، اوپر ہر قریب کے، حین، نرمی کرنے والے کے، سہل، آسانی کرنے والے کے۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے لوگوں کی خبر نہ دوں جو جہنم کی آگ پر یا جہنم کی آگ ان پر حرام ہے؟ یہ ہر اس شخص پہ حرام ہے جو لوگوں کے قریب رہنے والا، نرمی کرنے والا، آسانی کرنے والا ہے۔ گویا دنیا کے فائدے تو نرمی سے ملتے ہی ہیں، آخرت کا بہت بڑا فائدہ نرمی سے جو حاصل ہوتا ہے وہ کیا ہے کہ جہنم کی آگ اس پہ حرام ہے اور وہ جہنم پہ حرام ہے، یعنی جہنم کی آگ اسے جلا ہی نہیں سکتی، اسے چھو ہی نہیں سکتی، اور وہ جہنم کی آگ میں جا ہی نہیں سکتا۔ یعنی ایک بات کو تاکید کے ساتھ دو انداز میں کہا گیا، وہ جہنم پہ حرام ہے، آگ اس پہ حرام ہے، اور وہ کون ہے؟ جو قریب ہے، یعنی آپ اس کے پاس ہو یا وہ آپ کے پاس ہو، تو آپ میں اور اس میں ایسا ڈسٹینس نہ ہو کہ آپ اپنے دل کی بات اسے نہ کہہ سکیں یا وہ آپ کو نہ کہہ سکے، یعنی قربت محسوس ہو اور اس کے ساتھ ساتھ نرم ہو، اور پھر لوگوں کے لیے آسانی کرے، مشکلات نہ پیدا کرے۔ بعض اوقات ہوتا یہ کہ چھوٹی سی بات ہوتی ہے، چھوٹا سا کام ہوتا ہے لیکن انتہائی مشکل بن جاتا ہے، چھوٹا سا معاملہ ہوتا ہے لیکن بہت بڑا ایشو بن جاتا ہے۔ تو اس میں کرنے کی چیز کیا ہے کہ انسان دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرنے والا ہو، معاملے میں نرمی کرنے والا ہو، اور لوگوں کے لیے قریب ہو، یعنی ایک ریپلشن نہ ہو اس کے اندر لوگوں کی، اور وہ لوگوں کو اپنے سے بھگانے والا نہ ہو۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ پچھلا ہوم ورک جو آپ کا تھا کہ تین ایسی باتیں لکھیں جو دوسروں میں آپ کو اچھی نہ لگے، یہ تو پہلے ہفتے کا ہوم ورک تھا۔ پھر دوسرے ہفتے کا یہ تھا کہ ایسے مواقع پر آپ کا ریئیکشن کیا تھا، کیا ویسا جو کسی نے آپ کے ساتھ کیا برابر کا معاملہ تھا، اس سے بہتر کا تھا یا اس سے بدتر کا تھا، اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرنا ہے۔ اب اگلے ہفتے میں آپ کو کیا کرنا ہے کہ جہاں آپ لوگوں کے ساتھ معاملہ کریں وہاں آپ دیکھیں کہ آپ کا معاملہ خواہ وہ آغاز میں ہو یا ریئیکشن میں ہو، نرمی پہ مبنی تھا یا سختی پہ مبنی تھا، یعنی منہ توڑ جواب دینے والا یا سن کے آرام سے بات کرنے والا۔ یعنی اس میں ہم پھر تھوڑا سا اور اسپیسیفک ہو جاتے ہیں کہ ہمیں اپنے لہجے کو چیک کرنا ہے کہ کمانڈنگ تو نہیں، معاملے کو چیک کرنا ہے کہ ہم لوگوں کے لیے مشکل تو نہیں پیدا کر رہے، اور پھر کیا ہم دوسروں کی بات سننے والے ہیں۔ بعض وقت ہم کہہ دیتے ہیں کہ ہم سننا ہی نہیں چاہتے، آپ بتائیں نہ، کہیں نہ ہمیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ انشاءاللہ ہر لیسن میں، ہر
जो टॉपिक है उसकी जो मैं आपको डेफिनेशन बता रही हूँ, मसलन अखलाक क्या है, इसकी छोटी सी दो तीन लाइनों में लंबी कहानियां नहीं लिखनी। नरमी से मुराद क्या, रिफ्क का माना मैंने आपको लिखवाया, क्योंकि अगर आपको डेफिनेशंस पता होंगी तो फौरन आप बाकी चीजें खुद रिलेट कर लें। हर एक अपनी अपनी जिंदगी में फिर उनको अपने अपने एतबार से रिलेट कर सकता है। सिर्फ डेफिनेशन लिखा करेंगे और होमवर्क लिखेंगे, ये पर्सनल ग्रूमिंग का एजेंडा है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।